हेलो फ्रेंड्स, ये है एक ऐसा कफ सिरप जो कि सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है। जी हाँ, ये है कफ ड्रिल कफ सिरप जो कि इंटास फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाया जाता है। अगर हम इसके एमआरपी की बात करें तो लगभग 127 रुपये की इसकी एमआरपी होती है। अगर हम इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन क्लोराइड डाला गया है जो कि एक एंटी एलर्जिक एजेंट होता है, खांसी को होने से रोकता है। इसके अलावा अमोनियम क्लोराइड डाला गया जो कि एक एक्सपेक्टोरेंट होता है, कफ को निकालने में मदद करता है। इसके अलावा सोडियम सिट्रेट डाला गया है जो कि एक म्यूकोलाइटिक एजेंट होता है, कफ को पतला करने में मदद करता है। डोज की बात करें तो अडल्ट के लिए यह 5 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम या 4 टाइम भी ले सकते हैं।